हाय गाइस, आज हमने फिर आपको बताने वाले हैं, नए वीडियो लेके आए हैं। फिर देसी दवाइयाँ लेके आए हैं। आप घर में बनाइए, घर में यूज कीजिए दोस्तों। आप सब बहुत परेशान रहते हैं। फिर दूसरी दवाई, तीसरी दवाइयाँ, बहुत अनोखे अनेक प्रकार की दवाइयाँ लाए हैं। जैसे दोस्तों खांसी की लाए हैं। आज हम आप सबको बताने वाले हैं खांसी की दवा, देसी नुस्खा। आप खेतों में पाए जाएंगे। आप उस पौधे का जड़ आपको दिखा दे रहे हैं। इससे इस पौधे का यही है, पौधा यही है दोस्तों। आपको पीस के पीना है इसका जड़। पौधे का नाम मोथा इसको बोलते हैं। इसी का जड़ पीस के पीना है दोस्तों। आप सब बहुत परेशान रहते हैं खांसी से। इसमें काली मिर्च ज़रूर मिला के पीसना होगा दोस्तों, पीना होगा। आप सब बहुत परेशान रहते हैं। ये बहुत गर्म चीज़ है दोस्तों, बहुत गर्म चीज़ है। खांसी जब आती है तो दम उखाड़ देता है दोस्तों, खांसते खांसते। आप इसका जड़ जो है मोथे का, यही पीना है आपको। आपका खांसी बंद कर देगा। लगातार 1 हफ्ता पी लीजिए, आपका खांसी बंद कर देगा। कफ जो रहेगा छांट के गिरा देगा आपका। आप यही हमारा दवाई यूज करिए, आप बराबर यूज करिए लगभग 1 हफ्ता तक। तब इस पौधे का यानी कि फल का जो जड़ी है, इसका रिस्पांस पाएंगे आप सब। इस जल्दी नहीं पाएंगे, कम से कम 1 हफ्ता पीना होगा दोस्तों, तभी पाएंगे। जो आपका कफ जमा रहता है दोस्तों, ये बाहर निकाल देगा खांस कर। इस गर्म पानी पीजिए, नमक गर्म पानी ज़रूर इसमें पीना होगा दोस्तों। आप सब जब परेशान रहेंगे तो दोस्तों, आज हम यही दवा लेके आए हैं। आप बहुत परेशान रहते हैं तो आप सब लोग जब परेशानी आपका दूर हो जाएगा दोस्तों। आप सब यही सब हमारी दवा यूज करिए दोस्तों, बराबर 1 हफ्ते तक कंटिन्यू यूज करिए। आपका खांसी बंद कर देगा जड़ से दोस्तों। ये पौधा मोथा है, इसका जड़ पीना है दोस्तों। आज यही पौधा है, पहचान लीजिए दोस्तों। आप फिर हम अगले वीडियो में मिलेंगे। हमारे यूट्यूब चैनल लाइक और सब्सक्राइब कमेंट कीजिए दोस्तों। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए दोस्तों।